इस वीडियो में दी हुई जानकारी केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। दिस वीडियो इज ओनली एंड ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस। सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले टाइप ऑफ कफ सिरप्स एंड यूजेस, यानी कि खांसी कितने प्रकार के होते हैं, कफ सिरप्स कितने प्रकार के होते हैं, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में कौन सा कफ सिरप्स उपयोग किए जाते हैं, यानी कि ड्राई कफ के लिए कौन सा कफ सिरप इस्तेमाल किया जाता है और वेट कफ के लिए कौन सा कफ सिरप इस्तेमाल किया जाता है और ये किस प्रकार काम करता है और इसका डोसेस कितना होना चाहिए और ये सिरप्स को इस्तेमाल करते समय क्या क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए। ड्राई एंड वेट कफ सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या फिर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ कफ सिरप्स, यानी कि खांसी कितने प्रकार की होती है, यानी कि कफ सिरप्स दो प्रकार के होते हैं, यानी कि ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी और वेट कफ यानी कि गीली खांसी। ड्राई कफ यानी कि बिना बलगम वाली खांसी, वेट कफ यानी कि बलगम वाली खांसी। ड्राई कफ यानी जिसको नॉन प्रोडाक्टिव कफ भी कहा जाता है, वेट कफ जिसे प्रोडाक्टिव कफ भी कहा जाता है। किन कारणों की वजह से ड्राई कफ होता है, यानी कि सूखी खांसी किन कारणों की वजह से होता है, यानी कि अगर आपको एलर्जी वगैरह होता है या फिर पॉल्यूशन डस्ट होता है या फिर आपको ड्राइनेस ट्राइसिया यानी कि सांस की नली में कुछ ड्राइनेस वगैरह हो जाता है या फिर थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन होता है, तो इन कारणों की वजह से ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी होती है आपको। वेट कफ यानी कि गीली खांसी यानी कि बलगम वाली खांसी जिसे प्रोडक्टिव कफ कहा जाता है, यानी कि ये कोल्ड फ्लू, वायरल इन्फेक्शंस, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, ब्रोंकाइटिस या फिर न्यूमोनिया या सीओपीडी या अस्थमा, यानी कि इन कारणों की वजह से वेट कफ यानी कि गीली खांसी होती है। ड्राई कफ सिरप्स के लिए कौन सा सिरप इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि ड्राई कफ सिरप के लिए यानी कि सूखी खांसी के लिए एस्कोरिल डी सिरप्स, अस्ताकिन डीएक्स, एब्रोलाइट डी, चेरिकॉप, ग्रीनलिंटस, यानी कि जिसमें डी या डीएक्स या डी प्लस होता है तो वो ड्राई कफ सिरप्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर क्लोरोफिनामिस मेलेट्स, फिनाइलेपिस हाइड्रोक्लोरेट्स, डेक्स्ट्रोमिथोरपेन हाइड्रोब्रोमेट्स होता है, तो वो ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी से राहत देता है। डेक्स्ट्रोमिथोरपेन हाइड्रोब्रोमेट्स, क्लोरोफिनामिस मेलेट्स, फिनाइलेपिस हाइड्रोक्लोरेट्स जो कि सूखी खांसी से राहत देता है और ये किस प्रकार काम करता है, यानी कि फिनाइलेपिस एक बंद नाक खोलने वाली दवाई है, यानी कि नेजस डिकंजेशन है जो छोटी रक्तवाहिकाओं को सकरा करके बंद नाक की समस्या से आराम दिलाती है। क्लोरोफिनामिस मेलेट्स एक एंटी एलर्जिक दवाई रहती है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी गिरना, छींक आने की स्थिति से राहत पहुंचाता है। डेक्स्ट्रोमिथोरपेन हाइड्रोब्रोमेट्स एक कफ सप्रेशन होता है जो ब्रेन में कफ सेंटर के कार्य को कम करके कफ से राहत देता है। ड्राई कफ के लिए डेक्स्ट्रोमिथोरपेन्स, क्लोरोफिनामिस मेलेट्स और फिनाइलेपिस हाइड्रोक्लोरेट्स दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। और इसका डोसेस की बात करें तो इसका डोसेस आपकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एज कितनी और वेट कितना है, और उसका डोसेस आफ्टर मील्स रहता है। वेट कफ यानी कि गीली खांसी, गीली खांसी के लिए कौन सा सिरप इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि गीली खांसी के लिए आपको एस्कोरिल एलएस, एम्ब्रोलाइट एस, ब्रोजेडेक्स, आस्तालिन एएक्स, आस्ताकाइन एलएस सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स रहता है, यानी कि गीली खांसी के लिए लिवोसाल्बुटामोल, सल्फेट्स, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोरेट्स, गुआफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि गीली खांसी यानी कि वेट कफ के लिए ये सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि सिरप्स के अंदर रहेगा एलएस या एस या एएक्स या एलएस रहेगा, यानी कि लिवोसाल्बुटामोल्स, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोरेट्स, गुआफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट रहेगा, यानी कि जो भी एक्सपेक्टोरेंट रहते हैं वो गीली खांसी यानी कि वेट कफ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। लिवोसाल्बुटामोल्स, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोरेट्स, गुआफेंसिन किस प्रकार काम करता है, यानी कि हाउ टू वर्क्स, यानी कि एम्ब्रोक्सोल, लिवोसाल्बुटामोल और गुआफेंसिन ये तीनों ही दवाई रिलीज करती है कफवत म्यूकस, यानी कि बलगम वाली खांसी से राहत देती है, यानी कि गीली खांसी से राहत देती है। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलाइटिक्स होता है जो कि लूज करता है म्यूकस यानी कि फैलगम को और कफ को बाहर निकालता है। लिवोसाल्बुटामोल से एक ब्रोंकोडायलेटर होता है, ये वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देकर और वायुमार्गों को विस्तारित करके काम करता है। गुआफेंसिन से एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम यानी कि कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है, साथ में ये सांस लेना आसान कर देते हैं।
वेट कफ सिरप्स के लिए यानी कि गीली खांसी के लिए आस्ताकाइन्स एलएस सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। और इसका डोज ड्यूरेशन की बात करें तो इसका डोज ड्यूरेशन आपकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एज कितनी और वेट कितना है। और इसका डोज ड्यूरेशन आफ्टर मस्ट रहता है यानी कि सिरप्स को खाना खाने के बाद दिया जाता है। ड्राई कफ सिरप्स या वेट कफ सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। अगर आप इसको कंटिन्यू बेस पे इस्तेमाल की जा रही है यानी कि अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल नहीं करें, कंटिन्यू बेस पे इसका सेवन किया जा रही है तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। यानी कि सिरप्स या एक्सपेक्टोरेंट का अगर आप ओवरडोज लेते हैं तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। यानी कि कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं, आपको नोजिया हो सकता है, आपको वॉमिटिंग हो सकती है, आपको लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकता है या फिर आपको हेडेक वगैरह हो सकता है। तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो ड्राई कफ सिरप्स, वेट कफ सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। ड्राई कफ सिरप्स के लिए इन सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है यानी कि आस्ताकाइन DX, एस्कोरिल D+, ग्रिलिंटस, चेरिकोप्स, एम्ब्रोलाइड D। यानी कि जिस सिरप्स के अंदर D या DX होता है वो ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी से राहत देता है। उसमें इंग्रेडिएंट्स रहेगा क्लोरोफेनाबिस मेलेट्स, फिनालेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सट्रोमिथोर्फिन हाइड्रोक्लोरामेट सिरप रहेगा। यानी कि ये इंग्रेडिएंट्स रहेगा वो सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ से आपको आराम दिलाएगा। वेट कफ यानी कि गीली खांसी यानी कि बलगम वाली खांसी के लिए इन सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है यानी कि आस्तालिन्स AX, आस्ताकाइन LS, ब्रोजेरेक्स, एम्ब्रोलाइट S, एस्कोरिल LS। यानी कि ये जिसमें एक AX, LS या S वगैरह होता है तो वो गीली खांसी यानी कि वेट कफ के लिए इस सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि जिस सिरप्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स लिवोसाल्बुटामोल, सल्फेट्स, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआपेंसिड एक्सपेक्टोरेंट रहेगा। यानी कि जो भी एक्सपेक्टोरेंट रहता है वो गीली खांसी यानी कि वेट कफ के लिए के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ड्राई कफ सिरप्स या वेट कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें, बाद में इस ड्राई कफ सिरप्स या वेट कफ सिरप्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से सिरप्स या एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। ड्राई कफ सिरप्स या वेट कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो मेरी कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिया है वहां पर बताइए। ड्राई कफ सिरप्स या वेट कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस और नॉलेज के लिए था। कोई भी सिरप्स या एक्सपेरिमेंट का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें।